किसी समय की बात है जब लोग अपने विचारों और भावनाओं को व्यक्त करने में कठिनाई का सामना कर रहे थे। 19वीं सदी के अंत में ऐसा ही एक समय था जब दूर दूर तक पहुंचने के लिए कोई साधन नहीं था। इसी समस्या का समाधान लेकर आया एक अद्भुत आविष्कार, टाइपराइटर। क्रिस्टोफर लैथम शोल्स ने 1868 में इसे बनाया। इसका मुख्य उद्देश्य था लोगों को तेजी से और स्पष्ट रूप से लिखने में मदद करना। टाइपराइटर ने शब्दों को कागज पर उतारने की प्रक्रिया को सरल बना दिया, जिससे विचारों का संचार तेजी से होने लगा। इस आविष्कार न केवल लेखन को आसान बनाया, बल्कि रोजगार के नए अवसर भी उत्पन्न किए। महिलाओं को कार्यालयों में काम करने का मौका मिला, जिससे समाज में उनके स्थान में परिवर्तन आया। टाइपराइटर ने संवाद की एक नई भाषा को जन्म दिया और इसके माध्यम से विचारों और भावनाओं का अनुवाद संभव हुआ। इसने लोगों को एकजुट किया और एक नया युग शुरू